बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू इशू का किचन। आज हम बनाने जा रहे हैं अदरक का कहवा, जो कि नज़ला, खांसी और रेशे के लिए मुफीद है। गले में बलगम अटकना, खांसी बहुत ज़्यादा होना, नज़ला, तो इस सब के लिए बहुत ही मुफीद है ये कहवा। एक अदद लिया है हमने अदरक का टुकड़ा, बड़ा टुकड़ा लेना है अदरक का। इसमें अदरक हम ज़्यादा ऐड करेंगे। अदरक को हम पहले छील लेंगे अच्छे से। अदरक को हमने काट लिया अच्छे से। अब हम इसको पीस लेंगे सिलबट्टे पे, पेस्ट बनाएंगे हम इसका। अब हमने चूल्हे पे पानी रख दिया है। 3 कप हमने पानी रखा है। कहवा तैयार होके 2 कप पानी के रह जाएंगे, तो इसलिए हमने 3 कप पानी डाला है, ताकि जब हमारा कहवा तैयार हो जाए तो 2 कप रह जाएं पानी के। तो पानी पे जब अच्छे से बबल आने लगेंगे तब हम इसमें चीज़ें ऐड करेंगे। पानी हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है, बबल्स आ गए हैं पानी में। कभी भी ठंडे पानी में ना डालें, रिज़ल्ट अच्छा नहीं आता। तो जब पानी गर्म हो जाए, ऐसे ही बबल्स आने शुरू हों, तो तब इसमें चीज़ें डाला करें। अब हम इसमें डालेंगे अदरक। अब हम इसमें ये मसाले ऐड करेंगे। 2 अदद दालचीनी, 1 सब्ज़ इलायची, 4 से 5 अदद लौंग। अब हम इसमें ऐड करेंगे ये 2 अदद तेज़पात। ये बहुत ही मुफीद है गले के बलगम के लिए। जो गले में जो बलगम अटकता है वो इससे ख़त्म होता है। तो ये हम इसमें डालेंगे तोड़ के। बहुत ही ज़बरदस्त हमारा कहवा तैयार होगा। खांसी, नज़ला, गले में बलगम अटकना, सब चीज़ों को आराम आ जाएगा इस कहवे से। तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए। 1 कप सुबह, 1 कप शाम। रात को सोने से पहले 1 कप लेना है और 1 कप सुबह लेना है। 3 से 4 दिन लगातार लेने से इंशाल्लाह आपको फ़र्क महसूस होगा। बच्चों को भी दें, बड़े भी ले सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है ये। 5 मिनट हमने इसको अच्छे से पकाना है, ताकि अच्छे से इन सब चीज़ों का अर्क निकल जाए। फिर हमारा कहवा तैयार हो जाएगा। 7 से 8 मिनट हो चुके हैं और हमारा कहवा अच्छे से पक चुका है। सब मसालों का अर्क निकल चुका है अच्छे से। तो चीनी आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर लें। तो कहवा हमारा तैयार हो चुका है। अब हम कपों में डालते हैं। ये देखिए माशाल्लाह से हमारा कहवा तैयार हो चुका है। तो बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ तैयार हुई है ये, नज़ले के लिए, खांसी के लिए, गले के बलगम के लिए, इन सब चीज़ों के लिए बहुत मुफीद साबित होगा ये। इंशाल्लाह से आप ज़रूर ट्राई कीजिए। बच्चे बड़े सब ले सकते हैं। जिनको भी खांसी, नज़ला या गले में बलगम वगैरह अटकता हो, वो सब ये ले सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है। इसे 1 कप सुबह लें आप और 1 कप रात को सोने से पहले। और आपको अगर ये रेसिपी पसंद आए, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अल्लाह हाफिज़।